कोई भी कंप्यूटर लेने से पहले इम्पोर्टेंट पार्ट्स को जान लेना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि कंप्यूटर में मेन पार्ट्स ही होता है जिसकी वजह से कंप्यूटर का परफॉर्मेंस पता चलता है अच्छा है कि खराब। अच्छा। हाँ, लेकिन अभी इतना अच्छा कैबिनेट आ गया है कि कैबिनेट अच्छा लेता है लोग और अंदर कचड़ा भी भरवा लिया तो इतना मस्त दिखता है, खतरनाक दिखता है, कूल दिखता है कि लगेगा करोड़ों का सिस्टम है। और ऐसा हम जानकारी के लिए बोल रहे ताकि कंपोनेंट अच्छा होना चाहिए, ऊपर का बॉडी कैसू हो चल जाता है। इसलिए बोलते भैया दिखावा पे मत जाओ, परफॉर्मेंस पे जाओ। ऊपर तो टीना का ढक्कन लगा रहता है, अंदर हेवी सामान लगवाना चाहिए। तो नेक्स्ट टाइम पावरफुल सिस्टम लेना, टीना का ढक्कन कोई भी ले लेना बजट वाला। खैर ये सिस्टम तो सस्ता गेमिंग पीसी है और आजकल सुनता कौन है, हर दूसरे बच्चे को गेमिंग करना है। इसका भी कहानी सेम है, ये सिस्टम भी एक बच्चे का है जिसमें फ्री फायर, पबजी और आलतू फालतू गेम खेलना है। वो भी बजट बहुत कम था, इसमें जो जो पार्ट्स लगा उसको भी जान लो। बजट का बात आए और राइजन प्रोसेसर ना आए, ऐसा हो सकता है का? इसलिए राइजन 3 3200G जिसमें 4 कोर 4 थ्रेड के साथ रेडियन वेगा 8 ग्राफिक्स कार्ड इंटीग्रेटेड भी देता है जो बहुत हेवी ग्राफिक्स होता है। और गूगल से पूछे इसमें GTA 5 चल जाएगा तो गूगल भी हाँ बोलता है भाई। और रैम यूज कर रहे हैं XPG कंपनी का 8GB 3200 मेगाहर्ट्ज जो कि बजट में बहुत अच्छा रैम है भाई। 16GB भी लगा सकते हैं इसमें रैम, लेकिन 8GB से काम हो जाएगा इसलिए अभी 8GB ऐड कर रहे हैं। NVMe SSD दे रहे 256GB, स्कूडा कंपनी स्टारलाइट बनाता है। अब तुम बोलोगे WD क्यों नहीं दिए? भाई साहब बजट में यही आता है, बजट में अच्छा स्पीड देता है, परफॉर्मेंस टेस्ट कर लो। और ये सब पार्ट्स लगेगा इस मदरबोर्ड में भी 450, रैम का 2 स्लॉट, NVMe का स्लॉट, ग्राफिक्स कार्ड का स्लॉट, मैक्सिमम रैम 32GB का सपोर्ट। और का चाहिए भैया, का चाहिए? तो हुआ ना ये बेस्ट मदरबोर्ड, सस्ता में, बजट में, ब्रांडेड में। और ये सब के लिए कैबिनेटवा यूज कर रहे 5-5 पंखा वाला जिससे ठंडा गर्मी उर्मी नहीं मारेगा। इसमें 55 गो फैन के साथ ट्रांसपेरेंट ग्लास भी दिया जिससे लुक एकदम खतरनाक दिखता है भाई। और ये जेब्रोनिस ब्रांड का है और इतना पंखा का बीच में मदरबोर्ड रहेगा तो ठंडा तो होबे ना करेगा भाई। हमारे हिसाब से तो ये बहुत मस्त कैबिनेट है, वो भी बच्चा लोग के लिए। तुम्हारे हिसाब से क्या है कमेंट में बताना। और पावर सप्लाई ये यूज कर रहे क्योंकि बजट कम है और फ्रंटेक में सबसे अच्छा पावर सप्लाई ये है, 3 साल वारंटी के साथ आता है। देखो पावर सप्लाई बहुत हेवी आता है लेकिन इस कॉन्फ़िगरेशन के लिए ये पावर सप्लाई बहुत है इसलिए इसी को लगा रहे हैं। देखो पार्ट से तो असेंबल करना पड़ेगा ना, डायरेक्ट दे नहीं ना सकते। और मदरबोर्ड जब ओपन करोगे ना इसमें आलतू फालतू कुछ नहीं मिलेगा, खाली काम का चीज रहता है। और हाँ AMD का प्रोसेसर अच्छे से लगाना, पिन टेढ़ा हो गया ना तो खत्म। पिन नहीं भाई प्रोसेसर। अब एक ही रैम लगा रहे तो कहाँ लगाए, जहाँ स्लॉट है वहीं लगा दिए। तुम लोग समझते नहीं हो यार, कोई भी वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है तो एक लाइक जरूर कर दिया करो। देखो अगर तुमको 2 ऑप्शन मिले ना, NVMe SSD लगाना है कि SATA, तो तुम NVMe चुनना क्योंकि सबसे ज्यादा फास्ट वही होता है और उसको प्राइमरी बना लेना। और हाँ CPU कूलिंग के लिए थर्मल पेस्ट ही यूज किया करो, कोलगेट फुलगेट नहीं। इंटीग्रेटेड जो थर्मल पेस्ट देता है वो बहुत है, अगर वो सूख जाए तो कहीं से थर्मल पेस्ट लेके लगाओ लेकिन कोलगेट मत लगाओ। और ये प्रोसेसर के लिए जो इंटीग्रेटेड थर्मल पेस्ट है ये बहुत होता है तो अलग से लगाने का जरूरत भी नहीं। अब मदरबोर्ड का सेक्शन तो रेडी हो गया, इसको सुंदर कैबिनेट में असेंबल करते हैं। पहले तो पावर का जुगाड़ कर रहे हैं, कैबिनेट में पावर मेन होता है इसलिए पावर सप्लाई को सबसे पहले असेंबल कर रहे हैं। उसके बाद फ्रंट पैनल से लेके सारा केबल मैनेजमेंट कर लिए बाहरी, क्योंकि इस कैबिनेट में स्पेस इतना छोटा है कि अंदर घुसा के कुछ काम ही नहीं हो रहा, तो हम बाहरी सारा कनेक्शन करके बाद में अंदर असेंबल कर दिए। इसमें स्पेस तो उतना अच्छा नहीं है लेकिन काम चलाओ हो ही गया। फर्स्ट टाइम ऑन किए तो फैन देख के मजा आ गया, RGB लाइट वो भी 55 गो, बहुत अच्छा लग रहा है। बस थोड़ा एडजस्ट करना पड़ा, छोटा कैबिनेट था ना इसलिए। अब इस कस्टमर को सिर्फ CPU दे रहे तो इसमें हम विंडो 11 इंस्टॉल करेंगे। ये सस्ता गेमिंग पीसी है, इसका ये मतलब नहीं कि इसमें गेम उम नहीं चलेगा। अगर चलाने आता है तो कोई भी गेम को तुम दौड़ा भी सकते हो, चलाना तो दूर की बात है। अब इसका सब पार्ट्स अलग अलग आता है, इसका अलग से प्राइस बताते। इससे अच्छा है कि तुम मेरा वेबसाइट में चले जाओ, वहाँ डिटेल देख लो और अच्छा से जानकारी भी मिल जाएगा। और पसंद आ गया तो ऑर्डर भी कर देना और ज्यादा जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। तो फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।